ये तीनों हाथी समुद्र के किनारे पानी पीने जा रहे थे। तभी ये तीनों देखते हैं कि एक बड़ी सी मछली सूखे जमीन पर तड़प रही है। फिर ये तीनों मछली के लिए बड़ा सा गड्ढा खोद देते हैं और समुद्र से पानी अपनी सूंड में भरकर गड्ढे में जाकर पानी डाल देते हैं। फिर ये तीनों हाथी गड्ढे से लेकर समुद्र तक एक बड़ी सी नाली बना देते हैं। फिर मछली उसी की सहायता से समुद्र तक जाने लगती है। तीनों हाथी के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।